बोल श्यापति रामचंद्र भगवान की जय हो। समस्त देवी देवताओं को इस रामचरितमानस कथा में आमंत्रण है। आप सभी को हाथ जोड़कर प्रणाम है। अपने अपराधों के लिए क्षमा प्रार्थी हूँ और आपका बारंबार धन्यवाद है जो आपने मुझे ये अवसर प्रदान किया। अब तक हमने सुना कि सभी जो मुनि हैं, ऋषि हैं, माताएं हैं, वो सभी भरत जी को समझा रहे हैं कि वो महाराज दशरथ की आज्ञा का पालन करें। अभी उन सब का उत्तर है वो भरत जी दे रहे हैं। आइए चलिए सुनते हैं आगे की कथा। मोहि उपदेश दिने गुरुनी का, प्रजा सचिव सम्मत सब ही का, मात उचित धरियाए सुदीना, अवशीष धरी चाहूं कीना। गुरु पितु मात स्वामी हित बानी, सुनी मन मुदित करिए भले जानी, उचित की अनुचित किए विचारू, धर्म जाए श्री पातक भारू। तुम्हें तो देहु सरल सिख सोही, जो आचरत मोर भल होई, यद्यपि यह समझत हौनी के, तद्यपि होत परि तो सुन जी के। अब तुम भिन मोरी सुन ले हूँ, मोई अनुहरत सिखा वनु देहूँ, उतरु देहूँ चमग अपराधु, दूषित दोष गुण गन ही न साधु। पितु सुरु पर सिय राम बन कहन कहूँ, मोहि राजू एहि ते जानहु, मोर हित के आपन बड़ काजू। हित हमार सिय पति सेवकाई, सोहर लीन मातु कुटिलाई, मैं अनुमान देख मन मारी, आन उपाय मोर हित नाही। शोक समाजु राजू के ही लेखे, लखन राम सिय बिनु पद देखे, बादी बसन बिनु भूषण भारु, बादी वीर तिरि बिनु ब्रह्म विचारु। सरुज शरीर बादी बहु भोगा, बिनु हरि भक्ति जाए जप जोगा, जाए जीव बिनु देह सुहाई, बादी मोर सबु बिनु रघुराई। जाऊं राम पई आय सुदेहूँ, एक ही आंख मोर हित जेहूँ, मोई नरप करी भले आपन चहूँ, सोऊं स्नेह जड़ता बस काहूँ। के कई सुए कुटिल मती, राम विमुख गत लाज, तुम्हें चाहत सुख मोह बस, मोहि से अधम के काज। भरत जी कहते हैं मुझे आज्ञा दीजिए, मैं श्री राम जी के पास जाऊं। एक ही आंख यानी कि एक निश्चय पुरुष मेरा हित इसी में है, और मुझे राजा बनाकर आप अपना भला चाहते हैं, यह भी आप स्नेह की जड़ता के वश होकर ही कह रहे हैं। केकई के पुत्र कुटिल बुद्धू, राम विमुख निर्लज, मुझसे अधम के राज्य से आप मोह के वश होकर ही सुख चाहते हैं। मैं चाहता हूँ, मैं सत्य कहता हूँ कि आप सब सुनकर विश्वास करें, धर्म सील को ही राजा होना चाहिए। आप मुझे हट करके जो ही राज्य देंगे, त्यों ही पृथ्वी पाताल में धस जाएगी। कहूँ साच सब सुनी पतिया हूँ, चाहिए धर्म सील नर ना हूँ, मोहि राजु हटि दे हूँ, जब ही रसा रसा तल जाही तब ही। ऐसे पुण्य पुंज भरत जी के चरणों में बारंबार प्रणाम। राम जी के भाई भरत जी को नमस्कार, बारंबार नमस्कार। मोहि समान को पाप निवासु, जेहि लगे सिय राम बनवासु, राम राम कहूँ राहि राम कहूँ, कान अनुदीना, बिछुरत गमनु अमनपुर बिछुरु अम गमनु अमरपुर कीना। मैं बैठु सब अनर्थ कर हेतु, बैठ बात सब सुनहु सचेतु, बिनु रघुबीर विलोकि अबासु, रहे प्राण सही जग उपहासु। राम पुनित विषय रस रूखे, लोलुप भूमि भोके भूखे, कह लगी कहो हृदय कठिनाई, निद्र कलेसु जेहि लई बड़ाई। कारण ते कारजु कठिने, होई दोषु नहीं मोर, कुलिस अस्थिते उपलते लोह कराल कठोर। कारण से कार्य कठिन होता ही है, इसमें मेरा दोष नहीं, हड्डी से वज्र और पत्थर से लोहा भयानक और कठोर होता है। केकई सुत्पन्न देह में प्रेम करने वाले ये पामर प्राण भर पेट अभागे हैं, जब प्रिय के वियोग भी मुझे प्राण प्रिय लग रहे हैं, तब अभी आगे मैं और भी बहुत कुछ देखूंगा सुनूंगा। लक्ष्मण जी राम जी सीता जी को वन भेज दिया, स्वर्ग भेजकर पति का कल्याण किया, स्वयं विधवापन और अपयश लिया, प्रजा को शोक और संताप दिया, और मुझे सुख सुंदर यश और उत्तम राज्य दिया।
केकई ने सभी का काम बना दिया, इससे अच्छा अब मेरे लिए और क्या होगा। उस पर भी आप लोग मुझे राज तिलक कहने को कहते हैं। केकई के पेट से जगत से उत्पन्न जन्म लेकर यह मेरे लिए कुछ भी अनुचित नहीं। मेरी सब बात तो विधाता ने ही बना दी, फिर उसे प्रजा और पंच क्यों सहायता कर रहे हैं। जिसे कुग्रह लगे अथवा जो पिशाच ग्रस्त हो फिर भी वायु रोग से पीड़ित हो, उसी को फिर भी छुटंक मार दे, उसको यदि मदरा पिलाई जाए तो कहिए ये कैसा इलाज है। केकई भावतनु अनुरागे, पावर प्राण अघाही अभागे, जो पिरे ब्रह प्राण प्रिय लागे, देख अब सुन बहुत अब आगे। लखन राम से कहु बनु दीना, पैठ ही अमरपुर पति हित कीना, लीन विद्वपन अप जसु आपू, दीन हूँ पर जही शोक संतापू, मोरी दीन सुख सुज सुसराजू, किन्ह के कई सब कर काजू, एहि ते मोर कहाँ बनी का, तेहि पर देन कहूँ तुम्हें टीका। के कई जठर जन्मी जग माही, यह मोही कह कछु अनुचित नाही, मोरी बात सब विदहि बनाही, प्रजा पात कत करहु सहाय। ग्रह ग्रहत पुनि बात बस, तेहि पुनि बिछि मार, तेहि पियाये बारुनी कहूँ कहाँ उपचार। के कई स्वयं जोगु जग जोई, चतुर बिरंची दिन मोई सोई, दशरथ तने राम लघु भाई, दीन ही मोई विधि आदि बढ़ाई। तुम्हें सब कहूँ कढ़ावन टीका, राय रजाए सु सब कहनी का, उतरु देव के विधि के ही कहूँ सुखेन जथा रुचि होई। मोहि कुमातु समेत बिहाई, कहूँ कहीं के की है भलाई, मो बिनु को सच राचर माही, जेहि से रम प्राण प्रिय नाही। परम हानि सब कह बढ़ लाऊ, अग्नि मोर नहीं दूषण काहू, संशय शील प्रेम बस आऊँ, सबोई उचित सब जो कछु कहूँ। राम मातु सुठी सरसित मो पर प्रेम विशेषी, कहीं सुबाय सने बस मोरी दीनता देखी। गुरु विवेक सागर जग जाना, जिन्हें विश्व कर बदर समाना, मोह कह तिलक साज सज सो हूँ, भय विधि विमुख विमुख सब को हूँ। परिहरि राम सिय जग माही, को ने कहीं मोर मत नाही, सो मैं सुनब सहब सुख मानी, अंत हूँ कीच जहाँ कह पानी। डरु न मोहि जग कही कि पोचू, पर लो कहूँ करना ही न सोचू, एक ही उर्वस दुसह द्वारी, मोहि लगी भेसिये राम दुखारी। जीवन लाऊ लखन भल पावा, सबूत जी राम चरण मनु लावा, मोर जन्म रघुबर बन लागी, झूठ कहाँ पछिताब अभागी। आपनि दारुण दीनता कहूँ सब ही सिर नाई, देखे बिनु रघुनाथ पद जिए के जर्नी न जाई। भरत जी कहते हैं कि सबको सिर झुकाकर मैं अपनी दारुण दीनता कहता हूँ, श्री रघुनाथ जी के चरणों के दर्शन किए बिना मेरे जी की जलन न जाएगी। आन उपाऊ मोही नहीं सूझा, को जिए कह रघुवीर बिनु बूझा, एक ही आक है मन माही, प्रात काल चली हूँ प्रभु पाही। जद भी मैं अनभल अपराधी, भे मोहि कारण सकल उबादी, तद भी शरण सन मुख मोहि देखी, चमी सब करी है कृपा विशेषी। सील सकुट सुचि सरल सुबाहु, कृपा सने सदन रघुराहु, अरिहुक अनभल की नरामा, मैं शिशु सेवक जद पी बामा। तुम्हें पे पांच मोर भल मानी, आय सु आशीष देहूं सुबानी, जेहि सुनि बिने मोहि जनु जानी, आवहि बहुरी राम रज धानी। जद भी जन्म कुमाती ते मैं सुठु सदा सदोस, आपन जानी न त्याग ही मोरी रघुवीर भरोस। भरत जी कहते हैं कि यदि भी मेरा जन्म कुमाता से हुआ है और मैं दुष्ट तथा सदा दोष युक्त भी हूँ, तो भी मुझे राम जी का भरोसा है कि वे मुझे अपना जान कर त्यागेंगे नहीं। बोल सियावर रामचंद्र भगवान की जय। भरत वचन सब कह प्रिय लागे, राम स्नेह सुधा जनु राम स्नेह सुधा जनु पागे, लोग भी योग भी सम विसधागे, मंत्र सभी जे सुनत जनु जागे। मातु सचिव गुरु पुर नर नारी, सकल स्नेह विकल भय हारी, भरत कहें सराही सराही, राम प्रेम मूर्ति तनु आही। तात भरत सुकाहे न कहूँ, प्राण समान राम प्रिय हूँ, जो पावरु अपनी जड़ताई, तुम्हें सुगाई मातु कुटिलाई। सो सठु कोटिक पुरुष समेता, बस ही कल्प सत नर कनिकेता, अही अग अवगुण नहीं मन गही, हरही गरल दुख दारिद दही। अवसी चलिए बन रामु, जय भरत मंत्रु भल की न, सोक सिंधु बूढ़त सबही तुम अवलंबुन। हे भरत जी वन को अवश्य चलिए, जहाँ राम जी हैं आपने बहुत अच्छी सलाह विचारी, शोक समुद्र से डूबते हुए सब लोगों को आपने बड़ा सहारा दिया।
भा सब के मन मोदु न थोरा, जनु घन धूनी सुनी चातक मोरा, चलत प्रात लखी निर्लौनी के, भरतु प्राण प्रिय भे सबहि के। मुनि ही बंदी भरती सिरुनाई, चले सकल घर विदा कराई, धन्य भरत जीवनु जग माही, सीलु सनेह सराहत जाही। कही परस्पर भाड़ काजू, सकल चले कर साजे ही साजू, जे ही राखे रहूं घर रखवारी, सो जा नहीं जनु घर धनी मारी। कौं कह रहन कहिए नहीं काहू, कौन चाहिए जग जीवन लाहू, जरऊं सो संपति सदन सुखु, सुहृद मातु पितु भाई, सनमुख होत जो राम पद करन सहस सहाई। वह संपत्ति घर सुख मित्र माता पिता भाई जल जाए, तो श्री राम जी के चरणों से सम्मुख होने से हस्तों में प्रसन्नता पूर्वक सहायता न करिए। घर घर साजे ही बाहन नाना, हर सुहृदय पर भात पयाना, भरत जाई घर की है विचारू, नगरु बाजी गज भवन भंडारू। घर घर लोग अनेक प्रकार की सवारें सजा रहे, हृदय में बड़ा हर्ष है कि सवेरे चलना है। भरत जी ने घर जाकर विचार किया कि नगर घोड़े हाथी महल खजाना आदि सारी संपत्ति रघुनाथ जी के, यदि उसकी रक्षा की व्यवस्था किए बिना उसे ऐसे ही छोड़कर चल दूं तो परिणाम में मेरी भलाई नहीं, क्योंकि स्वामी का द्रोह सब पापों में शिरोमणि है। सेवक भई है जो स्वामी का हित करे, चाहे कोई करोड़ों दोष क्यों न दे। भरत जी ने ऐसा विचार कर ऐसे विश्वास पात्र सेवकों को बुलाया जो कभी सोपन में धर्म से नहीं डिगे थे। भरत जी ने उनको सब भेद समझा कर फिर उत्तर धर्म बताया, फिर जिस योग्य जो था उसे उसी काम पर नियुक्त कर दिया। सब व्यवस्था करके रक्षकों को रखकर भरत जी राजमाता कौशल्या जी के पास गए। सने के सुजान भरत जी ने सब माताओं को दुखी जानकर उनके लिए पालका तैयार करने तथा सुखासन यान सजाने के लिए कहा। घर घर साजे ही वाहन नाना, हर सुहृदय पर भात पयाना, भरत जाए घर की ने विचारू, नगरु बाजी गज भवन भंडारू। संपत्ति सब रघुपति के आही, जो बिनु जतन चलो तजी जाही, तो परिणाम ने मोरी भलाई, पाप शिरोमणि साई दुहाई। करे स्वामी हित सेवक सोही, दूषण कोटि देई किन कोही, अस विचारी सुचि सेवक बोले, जे सपने हु निज धर्म न डोले। कहीं सब उमर मुँह धरमू, भल भाषा जो जे ही लायक, सोते ही राखा करी सबू जतनु, राखी रखवारे, राम मातु पही भरत सिधारे। आरत जननी जानी सब, भरत सनेह सुजान, कहूं बनावन पाल की सजन सुखासन जान। चक चक की जिमिपुर नर नारी, चहत प्रात उर आरत भारी, जागत सबन सी भयों बिहाना, भरत बोलाए सचिव सुहाना। कहूं लेहूं सब तिल को समाजू, बनई देव मुनि राम ही राजू, वेगी चलहूं सुनी सचिव जोहारे, तुरंत तुरंत रथ नाग सवारी। अरुंधति अरु अग्नि समाहूं, रथ चढ़ी चले प्रथम मुनि राहूं, विप्रबंध चढ़ी वाहन नाना, चले सकल तब तेज निधाना। नगर लोग सब सज सज जाना, चित्रकूट कह की न पयाना, सभी का सुभगन जाई बखानी, चढ़ी चढ़ी चलत भाई सब रानी। सोपी नगर सुचि सेवकनी, सादर सकल चलाई, सुमरी राम से चरण तब चले भरत दो भाई। नगर के सब लोग रथों को सजा सजा कर चित्रकूट को चल पड़े, जिनका वर्णन नहीं हो सकता। ऐसे सुंदर पालकियों पर चढ़ चढ़ कर सब रानियां चली, विश्वास पात्र सेवकों को नगर चौक पर तथा सबको आदर पूर्वक रवाना करके, तब श्री सीताराम जी के चरणों को स्मरण करके भरत शत्रुघ्न दोनों भाई चले। बोलो राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न की जय। राम दर्श बस सब नर नारी, जनु करी करनी चले तकी बारी, बनसिए राम समझी मन माही, सानुज भरत पयो दीहि जाहि। देखी सनेहु लोग अनुरागे, उतरी चले हैं गए रथ त्यागे, जाई समीप राखी निज डोली, राम मातु मृदु बानी बोली। तात चढ़ऊ रथ बलि महतारी, होई के प्रिय परिवार दुखारी, तुमरे चलत चलही सबु लोगु, सकल शोक त्रस नहीं मग जोहु। श्री राम जी के दर्शन के वस हुए, दर्शन के अन्य लालसा से सब नारी ऐसे चले मानो प्यासे से हाथी अथनी को जल को तक कर बड़ी तेजी से बड़े उतावले हुए जा रहे हों। श्री सीताराम जी सब सुखों को छोड़कर वन में है, ऐसा मन में विचार करके छोटे भाई शत्रुघ्न जी सहित भरत जी पैदल ही चले जा रहे हैं। उनका स्नेह देकर लोग प्रेम में मगन हो गए, सब घोड़े हाथी रथों को छोड़कर उनसे उतरकर पैदल चलने लगे। तब श्री रामचंद्र जी की माता कौशल्या जी भरत जी के पास जाकर अपनी पालकी उनके समीप खड़ी करके कोमल वाणी से बोली, बेटा माता भलैया लेती है, तुम रथ पर चढ़ जाओ, नहीं तो सारा प्यारा परिवार दुखी हो जाएगा। तुम्हारे पैदल चलने से सभी लोग पैदल चलेंगे, शोक के मारे सब दुबले हो रहे हैं, पैदल रास्ते पैदल चलने के योग्य नहीं है। माता की आज्ञा से चढ़ाकर उनके चरणों में सिर नवाकर दोनों भाई रथ पर चलने लगे।
पहले दिन तमसा पूर्वास करके दूसरा मुकाम गोमती के तीर पर किया। कोई दूध पीते, कोई फलाहार करते, कुछ रात को एक बार भोजन करते। भूषण और भोग विलास को छोड़कर सब लोग श्री रामचंद्र जी के लिए नियम और व्रत करने लगे। सिरधरी वचन चरण सिर नाही, जड़ी चलत भये दो भाई। तमसा प्रथम दिवस करी बासु, दूसरे गोमती तीर निवासी। पय आहार फल असन, एक निसी भोजन एक लोग, करत राम हित नेम व्रत, परिहरि भूषण भोग। सही तीर बसी चले बिहाने, श्रृंग वेरपुर सब नियराने। समाचार सब सुने निषादा, हृदय विचार करें सभी सादा। कारण कवन भर तू मन जानी, है कछु कपट भाव मन माही। जो पैजिए न होती कुटिलाई, तो कतली न संग कटकाई। जान ही सानु जुरा मही मारी, करहूं अकंटक राज सुखारी। भरत ने राजनीति उरानु, तब कलंकु अब जीवन हानि। सकल सुरासुर जुरही जुझारा, रामे समर ने जीत निहारा। का अचरजु भरत असि कहीं, नहीं विष बेली अनुए फल फरही। अस विचार वह ज्ञाति सन, कहूं सजग सब सोहूं। हथ वांसहूं बोरहूं तरनी, की जे घटा रोहूं। निषाद राज ने सोचा कि भरत जी श्री राम जी को लक्ष्मण सहित मार कर सुख से निष्कंटक राज्य करने के लिए आ रहे हैं। ऐसा विचार कर निषाद राज ने अपनी जाति वालों से कहा, सब लोग सावधान हो जाओ, नावों को हाथ में कब्जे में ले लो, फिर उन्हें डुबा दो तथा सब घाटों को रोक दो। होई संजोइल रोक हूँ घाटा, ठाठों सकल मोर के ठाठा। सनमुख ले भरत सन ले हूँ, जित न सुर सरी उतर न दे हूँ। समर मरनु पुनि सुर सरी धीरा, राम काजु छन भंगु सरीरा। भरत भाई नृप मैं जन नीचू, बड़े भाग असि पाइये नीचू। स्वामी काज कर हूँ रनिरारी, जस धवले हूँ भुवन दस चारी। तजहु प्राण रघुनाथ निहोरे, दूहु हाथ मुद मोदक मोरे। साधु समाज ने जा कर लेखा, राम भगत महु जा सुन रेखा। जाए जियत जग सो वही भारू, जननी जोवन विटप कुठारू। विगत विषाद निषाद पति ही, सभाई बढ़ाई उछाहू। सुमरी राम मागे हूँ तुरत, तर्क सधन सुतनाहू। इस प्रकार श्री राम जी के लिए प्राण समर्पण का निश्चय करके निषाद राज विषाद से रहित हो गया। सबका उत्साह बढ़ाकर श्री रामचंद्र जी का समन करके तुरंत ही तर्कस धनुष और कवच मांगा। बे कहूँ भाई सजहू संजोहू, सुनी रजाई का दिराऊ न कोहू। भले ही नाथ अब कहीं सहरसा, एक ही एक बढ़ावे करसा। चले निषाद जोहारी जोहारी, सूर सकल रन रुच ही रारी। सुमरी राम पद पंकज पनही, भाति बांध चढ़ाई निधनही। अंगरी पहरी कूड़ी सिर धरही, फरसा बांस सेल सम कही। एक कुशल अति ओढ़न खाड़े, कूदे गगन मनहु चिति छाड़े। निज निज साधु समाज बनाई, गह उतरही जो हारे जाई। देखी सुबट सब लायक जाने, ले ले नाम सकल सन माने। भाई उलाऊ धोख जनी, आज काज बड़ मोही। सुनी सरोस भोले सुबट, धीर अधीर न होई। राम प्रताप नाथ बल तोरे, करही कटकू बिनु भट बिनु घोरे। जीवत पाऊ ने पाछे दरही, रुंड मुंड में बेरी निकरही। दीख निषाद नाथ भल टोलू, कहूँ बजाऊ जुझाऊ ढोलू। एतना कहत झीक वही भाए, कहूँ सगुन ये खेत सुहाई। बुढ़ू एक कह सगुन विचारी, भरत मिलिय न हो ही राही। राम भरत मनावन जाही, सगुन कहीं अस विग्रह नाही। सुनी ग्रह कहीं नीक कर बूढ़ा, सहसा करी पछितानी विमूढ़ा। भरत स्वभाव से लोभनी बूझे, बड़ी तिहानि जानी बिनु जूझे। गाँव घाट बट समिति सब स गहूँ घाट भट समटी सब ले उमरम मिल जाई। बूझी मित्र अरि मध्य गति, तस तब कही आई। निषाद राज श्री राम जी के लिए भरत से लड़ने के लिए तैयार है। तो इतने में ही क्या है कि बाई और छीक हुई शगुन विचारने वालों ने कहा कि खेत सुंदर है, जीत होगी। एक बूढ़े ने शकुन विचार कर कहा कि भरत से मिल लीजिए, उनसे लड़ाई नहीं होगी। भरत श्री राम जी को मनाने जा रहे हैं, शगुन ऐसा कह रहा है कि विरोध नहीं है। यह सुनकर निषाद राज जी ने कहा, बूढ़ा ठीक कह रहा है, जल्दी में बिना विचारे कोई काम करके मूर्ख लोग पछताते हैं। भरत जी का सील स्वभाव बिना समझे बिना जाने युद्ध करने में हित की बड़ी हानि है। ये तो हे वीरो, तुम लोग इकट्ठे होकर सब घाटों को रोक लो, मैं जाकर भरत जी से मिलकर उनका भेद लेता हूँ। उनका भाव मित्र का है या शत्रु का या उदासीनता का, यह जानकर तब आकर वैसा ही उसी के अनुसार प्रबंध करूँगा। बोल निषाद राज की जय।
लख बस नेऊ सुभाए सुहाए बैर प्रीति नहीं दूर ही दुराहे अस कहीं भेट संजो मन लागे कंद मूल फल खग मृग बागे मीन पीन पाठीन पुराने भरे भरे बाहर कराहन आने मिलन साधु सहित मिलन सिधाए मंगल मूल शगुन शुभ पाए देखी दूरी ते कहीं निज नामू कि है मुनि सही दंड प्रणामू जानी राम प्रिय दिनी आशीषा भरते कहूँ बुझाई निशा राम सखा सुनि संदनु त्यागा चले उतरी उमगत अनुरागा गाँव जाती गुह नाउ सुनाही की न जोहारू माथ महिलाही करत दंडवत देखी तेही भरत लीन उरलाई मनो लखन सन भेंट भई प्रेम हर्द समाही। यह श्री राम जी का मित्र है साथ सुनते ही भरत जी ने रथ त्याग दिया। वे रथ से उतर कर प्रेम में उमंगते हुए चले निषाद राज गृह ने अपने गांव जाती नाम सुनाकर पृथ्वी पर माथा टेक कर जोहार की दंडवत करते देख भरत जी ने उठाकर उनको छाती से लगा लिया। हृदय में प्रेम समाता नहीं था मानो स्वयं लक्ष्मण जी से भेंट हो गई हो। भेंट तो भरत ताही अति प्रीति लोभ सिंहाही प्रेम करी थी धन्य धन्य धुनि मंगल मूला सुर सराही तेहि दर्श ही सुला लोक वेद सब भांति ही नीता जासु छाँ छुई ले ऐसी चा तेहि भरी अंक राम लघु भ्राता मिलत पुलक परिपूरित गाता राम राम कही जय जमुहाई तिन्ह न पाप पुंज समुहाई है तो राम लाई उरलीना कुल समेत जगु पावन कीना करम नास जल सुर सरी परही तेही को करम शीश नहीं धरही उल्टा नाम जपत जगु जाना बाल्मीक भय ब्रह्म समाना स्वपति सबर खस जमन जड़ पावर कोल किरात राम कहत पावन परम होत भुवन विख्यात मूर्ख और पामर चंडाल शबर खस यमन कोल और किरात भी राम नाम कहते ही परम पवित्र त्रिभुवन में विख्यात हो जाते हैं। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि युग युगांतर से यही रीति चली आ रही है। श्री रघुनाथ जी ने किसी को बड़ाई नहीं दी। इसी प्रकार देवता राम नाम की महिमा कह रहे हैं और उसे सुन सुन कर अयोध्या के लोग सुख पा रहे हैं। बोल जावरे राम जी ने भगवान की नहीं अचिरी जु जुग जुग चली आई कहीं ने दिन रघुवीर बढ़ाई राम नाम महिमा सुर कहीं सुनी सुनी अवधे लोग सुख लही राम सखी मिलत भरत स प्रेमा पूछी कुशल सु मंगल खेमा देखी भरत कर सील उसने हूँ भा निषाद ते ही समय विदेहू सकुच स्नेहु मोदु मन भाड़ा भरत ही चितवत एक डक ठाटा धर जी दी धीर जू बध बंदी बहोरी विनय स प्रेम करत कर जोरी कुशल मूल पद पंकज पेकी मैं काल कुशल निज लेकी अब प्रभु परम अनुग्रह तोरे सहित कोटि कुल मंगल मोरे समझे मोहि कर तूति कुल प्रभु महिमा जिय जोई जो न भजे रघुवीर पद जग विधि वंचित सोई कपटे कायर कुमति कुजाती लोक वेद बाहेर सब भाति राम किने आपन जब ही ते भयो भुवन भूषण तब ही ते देखी प्रीति सुनी विनय सुहाई मिले बहोरी भरत लघु भाई कही निषाद निज नाम सुबानी सादर सकल जो हारी रानी जाने लखन सम दे ही असीसा जिहु सुखी से लाख बरीसा निर्कि निषादु नगर नर नारी भय सुखी जनु लखन निहारी कहे लहू एह जीवन लाऊ भेटे राम भद्र भरि बाहू सुनी निषादु निज भाग बढ़ाई परमोदित मन लई चले लेवाई तनकारे सेवक सकल चले स्वामी रुख पाई घर तरु तर सर बाग बन बास बनाई जाई श्रृंग वैरपुर भरत देख जब भेषन है सब अंग शिथिल तब सोहत दिए निषाद ही लागू जनु तनु धरे विनय अनुरागू भरत जी ने जब श्रृंगेर रूपपुर को देखा तब उनके सब अंग प्रेम के कांखिल हो गए वे निषाद को गले लगा लिए वे ऐसे शोभा दे रहे हैं मानो विनय और प्रेम से धारण किए हुए जा रहे हो। बोलो भरत महाराज की ये विधि भरत सेनु सब संगा देखी जाई जग पावन गंगा राम घाट कहती ने परनामु माँ भनु मगनु मिले जनु रामु करे परनाम नगर नर नारी मुदित ब्रह्म में बारी निहारी करी मजनू मांगही कर जोरी रामचंद्र पद प्रीति न थोरी भरत केहु सुर सरि तब रेनु सकल सुखद सेवक सुर धेनु जोरी पानी बर मांगऊ एऊ सिए राम पद सहज सनेहु हे विधि मजनू भरतु करी गुरु अनुशासन पाई मातु नहानी जानी सब डेरा चले लगाई
जह तह लोग न डेर कीना, भरत सो दू सब ही कर लेना। सुर सेवा करी आए सुपाई, राम मातु पही गे दो भाई। चरण चापी कहीं कहीं मृदु बानी, जननी सकल भरत सन मानी। भाई सोपी मातु सेवकाही, आप निषाद ही लीन बोलाई। चले सखा कर सो कर जोरे, शिथिल शरीर सने न थोरे। पूछते राखे सो ठाऊ देखाऊ, ने कुनैन मन जल नि जुड़ाऊ। जह से राम लखनऊ निसि सोए, कहत भरे जल लोचन कोए। भरत वचन सुनि भयउ विषादु, तुरंत तहां लई गए निषादु। जह शिशुपा पुनित तर, रघुवीर किए विश्रामु। अति स्नेह सादर भरत, कीनहु दंड प्रणामु। जहाँ पवित्र अशोक के वृक्ष के नीचे श्री राम जी ने विश्राम किया था, भरत जी ने वहाँ अत्यंत प्रेम से आदर पूर्वक दंडवत प्रणाम किया। कुछ साथ रे निहारि सुहाई, किन प्रणामु ब्रज दिच्छिन साही। चरण एक रज आखिन लाही, बनई न कहत प्रीति अधिकाई। कनक बिंदु दुई चारिक देखे, राखे शीश सिए समले के। सजल विलोचन हर देगलानी, कहत सखासन वचन सुबानी। श्री हत सिंह विरह तिहिना, जथा अवध नर नारी बिलीना। पिता जनक देहु पट तर के ही, करतल भोग जो कुजग जेही। ससुर भानु कुल भानु बुहालु, जेहि सिहात अमरावती पालु। प्राण नाथ रघुनाथ गुसाई, जो बड़ होत सो राम बड़ाई। पति देवता सुत मनि, सिंह साथरी देखी। बिहरत हर जन हरी, हरे कभी कठिन विशेषी। लालन जोगु लखन लघुलोने, भेन भाई से अही न होने। पुरजन प्रेमा तू दुलारे, सिय रघुवीर ही प्राण पियारे। मृदु मूर्ति सुकुमार सुभाऊ, तात बाहुत न लाग न काऊ। ते बन सही विपति सब भांति, निद्रे कोटि कुलिस एहि छाति। राम जन्मी जुग कीने उजागर, रूप सील सुख सब गुण सागर। पुरजन परिजन गुरु पितु माता, राम स्वभाव सब ही सुखदाता। बैरही राम बढ़ाई करही, बोलनी मिलनी विनय मन हरही। सादर कोटि कोटि सत शेषा, करी न सके प्रभु गुणगन लेखा। सुख स्वरूप प्रभु वंश मनी, मंगल मोदिनी धान। ते सो मत कुश दासी मही, मिली गति अति बलवान। जो सुख स्वरूप रघुवंश मन शिरोमणि श्री रामचंद्र जी मंगल और आनंद के भंडार हैं। वे पृथ्वी पर कुशा बिछा कर सोते हैं। विधाता की गति बड़ी ही बलवान है। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। राम सुना दुख कानन काहू, जीवन तरु जिमि जो गवहि रामू। पलक नयन फनी मनी जही भाती, जो गवि जननी सकल दिन राती। ते अब फिरत विपिन पदचारी, कंद मूल फल फूल आहारी। धिग कह कई अमंगल मूला, भैंसी प्राण प्रियतम प्रतिकूला। मैं धिग धिग अब उदगी अभागी, सबू उत्पातु भयो जही लागी। कुल कलंकु करी सुरजे उविधाना, साई दो मोई कीने कुमाता। सुनी सा प्रेम समझाए निसादु, नाथ करिए कत बाधि विषादु। राम तुम्हें प्रिय तुम प्रिय राम ही, है निर्दोषु दोषु विधि बामही। विधि बाम की करनी कठिन, जेही मातु किन्हीं बावरी। तेही राती पुनि पुनि करही, प्रभु सादर सरह नारावरी। तुलसी ने तुम्हें सो राम प्रीतु, कहतु सोहो सो ही किए। परिणाम मंगल जानी अपनी, आनिए निधिर जूहिए। अंतर जामी रामु सकुच, सप्रेम कृपा यतन। चलिए करिए विश्राम, यह विचारी दृढ़ आनी मन। सखा वचन सुनी उर धरि धीरा, बास चले सुमृत रघुवीरा। यह सुदीपाई नगर नर नारी, चले विलोकन आरती भारी। पद की ना करी करी परिणामा, देही के कई खोरी निकामा। भरी भरी बारी बिलोचन लेही, बाम विधात ही दूषण देही। एक सराही भरत स्नेहु, कोह कह नृपति निभाहे उनेहु। निंद ही आपन सराही निषादही, को कही सकई विमोह विषादही। एक विधि राति जोगु सब जागा, भाविनुसार गुदारा लागा। गुरही सुनाव चढ़ाई सुहाई, नई नाव सब मातु चढ़ाई। दंड चारी में भा सब उपारा, उतरी भरत तब सभी संभारा। प्रात क्रिया करी मातु पद बंदी, गुरुही सिरुनाई। आगे कहे निषाद गंदी, नेहु कट कुचलाई। प्रातःकाल की क्रियाओं को करके, माता के चरणों की वंदना कर, गुरु जी को सिर नवा कर, भरत जी ने निषाद गणों को रास्ता दिखाने के लिए आगे कर लिया और सेना चल दी। क्यों निषाद नाथु अगुवाई, मातु पाल की सकल चलाई। साथ बोलाई भाई लघु दीना, विप्रन सहित गमनु गुर कीना।
आप सर सर ही की न पर राम सुमरे लखन सहित से राम गवन भरत पयो दही पाहे कोतल संग जाही डे राय। कहे सुसेवक बारही बारा होये नाथ अस वसारा राम पयो दही पाए सिधाए हम कह रथ गज बाजी बनाए। सिर भर धाऊं सिर भर जाऊं उचित अस मोरा सब ते सेवक धर्म कठोरा देखी भरत गति सुनी मृदु बानी सब सेवक गन गरही गलानी। भरत तीसरे पहर कह कीन प्रवेश उपरयाग कहते राम सिय उंगी उंगी अनुराग। प्रेम के वश में उमंग उमंग कर सीताराम कहते हुए भरत जी तीसरे पहर प्रयाग में प्रवेश किया। छलका छलका छलकत पायन कैसे पंकज कोश ओस कन जैसे भरत पयो दही आए आजू भयो दुखित सुनी सकल समाजू। खबरी लीन सब लोग नहाए कीन पर राम उतरिवे नहीं आए सब ही सब विधि सितासिन नीर नहारे दिए दान महिसुर सन्माने। देखत श्यामल धवल हलोरे पुल के शरीर भरत कर जोरे सकल काम प्रद तीरथ राहु वेद विदित जग प्रकट प्रभाऊ। मांगो भीख त्यागी निज धर्मु आरत काहन करई कुकर्मु अस जिय जानी सुजान सुदानी सबल करें जग जाचक बानी। अरथ न धर्म न काम रुचि गति न चहु निर्वाण जन्म जन्म रति राम पद यह वरदानु नयान। जानो राम कुटिल कहि मोहि लोग कहूं गुरु साहिब द्रोही सीताराम चरण रति मोरे अनुनित बढ़ऊं अनुग्रह तोरे। जल दू जनम भर सुरति बिशारहूं जाचत जलूप भी पाहन डारहूं चातु कुरटनी घटे घटी जाही बड़े प्रेम सब भांति भलाई। कन कही बान चढ़े जिविदाहे तिमि प्रियतम पद नेम निबाहे भरत वचन सुनी माज त्रिवेणी भय मृदुवानी सुमंगल देनी। तात भरत तुम्हें सब विधि साधु राम चरण अनुराग अगाधु बादी गलानी करो मन माही तुम्हें समराम को प्रिय नाही। तनु पुल के हुए हरसु सुनी बेनी वचन अनुकूल भरत धन्य कही धन्य सुर हर्षित बरसही फूल। परमोदित तीरथ राज निवासी बैखानस बटु ग्रही उदासी कहीं परस्पर मिली रस पाचा भरत सरेहु सिल सूची साचा। सुनत राम गुण ग्राम सुहाए भारद्वाज मुनि बर पही आए दंड प्रणामु करत मुनि देखे मूर्ति मंद भाग्य निज लेखे। धाई उठाई लाई उर लीने दीने आसी कृतारथ कीने आसमो दीने नाही सिरु बैठे चैत सकुच ग्रह जनु भजी बैठे। मुनि पूछब कछु है बड़ सोचु बोले सील की सील संकोचु सुनो भरत हम सब सुदिपाही विधि करत पर किछु न बसाही। तुम्हें गलानी जे जान करहु समझी मां तु करतूती ताति गे कहीं दोषु नहीं गई गिरा मति धूती। माता की करतूत को समझ करके याद करके तुम हृदय में गलानी मत क्रोहे ताकि कई का कोई दोष नहीं है उनकी बुद्धि तो सरस्वती ने बिगाड़ दी थी ऐसा भारद्वाज मुनि भरत जी को कहते हैं। यह कहूँ भल कहीं न कहूँ लोक वेदु बुद्धि सम्मत दो हूँ तात तुम्हार विमल जसुगाई पाही लोकहु वेदु बढ़ाई। लोक वेद सम्मतु सब कहीं जही पितु देही राजू सो लही राहु सत्यव्रत तुम्हें बोलाई देते राजू सुख धर्म बढ़ाई। राम गवनु बन अनरथ मूला जो सुनि सकल विश्व भय सूला सो भावी बस रानी अयानी करी कुचाली अंतहु बचितानी। तहु तुम्हार अलप अपराधु कैसो अदम अयान असाधु करते हूँ राजु न तुम्हें न दोषु राम ही हो तु सुनत संतोषु। अब अति की न भरत भले तुम्हें उचित मत एहू सकल सुमंगल मूल जग रघुबर चरण स्नेहु। सो तुम्हार जनु दीवनु प्राणा भूरी भाग को तुम्हें समाना यह तुम्हार आचरजु न ताता दशरथ सुवन राम प्रिय भाता। सुनाऊ भरत रघुवीर मनवाही प्रेम पात्र तुम्हें सब को नाही लखन राम सीतहि अति प्रीति निसी सब तुम्हें सराहत बीती। भारद्वाज जी भरत जी को कहते हैं कि हे भरत सुनो श्री रामचंद्र जी के मन में तुम्हारे समान प्रेम पात्र कोई दूसरा नहीं है। लक्ष्मण जी श्री राम जी और श्री सीता जी तीनों को सारी रात उस दिन अत्यंत प्रेम के साथ तुम्हारी सराहना करते ही बीती। जाना अमर मुनहात प्रयागा मगन होई तुम रे अनुरागा तुम परस स्नेहु रघुबर के सुख जीवन जग जस जड़ नगर के। यह न अधिक रघुवीर बढ़ाई परनत कुटुंब पाल रघुराई तुम्हें तो भरत मोर अतेहु धरे देह जनु राम स्नेहु। तुम्हें कह भरत कलंक यह हम सब कह उपदेशु राम भक्ति रस सिद्धि हित भाय समहु गणेशु। हे भरत तुम्हारे लिए यह कलंक है पर हम सब के लिए तो उपदेश है श्री राम भक्ति रूपी रस की सिद्धि के लिए यह समय गणेश है बड़ा ही शुभ हुआ है।
नविद विमलतास जसुतोरा रघुबीर किंकर कुमुद चकेरो उदित सदा अथही कबहु ना घटही नय जग नभ दिन दूना लोक त्रिलोक प्रीति अति करही प्रभु प्रताप रवि छवि विहीन हरही निसी दिन सुखद सदा सब काहू ग्रसीन के कई कर्तव राहू पूरन राम सुपेम पीयूषा गुर अवमान दोष नहीं दूसा राम भगत अमी अघाऊ किन्हु सुलभ सुधा बसुधाऊ भूप भागीरथ सुर सरियानी सुमृत सकल सुमंगल खानी दशरथ गुनगन बरनि न जाहि अधिकु कहाँ जेहि सम जग नाहि जासु सनेह सकोच बसे राम प्रगट भय आई जे हर है नै नहीं कबहू निरखे नहीं अघाई कीर्ति विद्युत में किन अनुपा जय बस राम प्रेम मृग रूपा तात ग्लानिक रहूं जे जाहे डरऊ दरी द्रही पाए सुपाए सुनऊ भरत हम झूठ न कही उदासीन तापस बन रही सब साधन कर सुफल सुहावा लखन राम से दर्शन उपावा तेही फल कर फल दर्श तुम्हारा सहित पयाग सुभाग हमारा भरत धन्य तुम्हें जसु जग जय कहीं अस प्रेम मगन मुनि भयऊ सुनि मुनि वचन सभा सद हर से साधु सराहे सुमन सुरवर से धन्य धन्य धुनि गगन पयागा सुनि सुनि भरतु मगन अनुरागा पुलक गाति है राम उसी है सजल सरोरु नयन करी पर नाम मुनि मंडली बोले गद गद बैन भरत जी का शरीर पुलकित है हृदय में श्री सीताराम जी है कमल के समान नेत्र है जो जल से भरे हुए है वे मुनियों की मंडली को प्रणाम करके गदगद वचन बोले कि मुनियों का समाज और फिर तीर्थ राज है यहाँ सच्ची सौगंध खाने से भी भरपूर हानि होती है इस स्थान यदि कुछ बनाकर कहा जाए तो इसके समान कोई बड़ा पाप और नीचता ना होगी मुनि समाज और तीर्थ राजो साचे हूँ सफत अघा ये काजू यही थल जो की छू कहीं ये बनाई यही सम अधिक ने अग अधिमाई तुम्हें सर्वज्ञ कहूँ सती भाई उर अंतर्जामी रघुराऊ मोहिन मातु कर तब कर सोचू नहीं दुखू जिय जगू जान ही पोचू नाहिन डरू बिगरे पर लोकु पितहु मरण कर मोहिन सोको सुखरी भुवन सुहाय लक्ष्मण राम सरिस सुत पाए राम बिरहत जितनु चन भंगु भूप सोच कर कवन पर संगु राम लखन से बिनु पग पन ही करी मुनि वेश विरही बन बन ही अजय ने बसन फल असन मही सहन डासी कुश पात बसी तरु तर नित सहत हिम आतप बरसा बात यही दुख दाह कर दही दिन छाती भूख न बासर नींद न राती यही क्रो कर ओ शुद्ध नाही साधे सकल विश्व मन मोही मातु कुमत बढ़ई अगमूला तोही हमार हित की न बंसूला कली को खाट कर की न कुजंत्रु कली को काट कर की न कुजंत्रु गाड़ी अवधि पड़ी कठिन कुमंत्रु मोही लगी है कुठाऊ ते ठाडा घाल इसी सब जगू बाहर बाटा मिटई कुजोग राम फिरी आए बसई अवध नहीं आन उपाय भरत वचन सुनी मुनि सुख पाए सबई की न बहु भाति बढ़ाई तात करहु जनी सोचु विशेषी सब दुख मिटही राम पग देखी करी प्रबोधु मुनि बर कहूँ अतिथि प्रेम प्रिय हो हुई कंद मूल फल फूल हम देही ले हूं करी छो हूं सुनि मुनि वचन भरत ही है सोचो भयों को अवसर कठिन संकोचो जानी गुरु ही गुर गिरा बहोरी चरण बंदी बोले कर जोरी सिर धरी आए सु करिए तुम्हारा परम धर्म यहु नाथ हमारा भरत वचन मुनि मर बन मन भाए सुचि सेवक ऋषि से निकट बोलाए चाहिए कि न भरत पहुनाही कंद मूल फल आन हो जाही भले ही नाथ कही तीने सिर नाए परमु जित निज निज काज सिधाए मुनि ने सोच पाहुन बड़ देवता तसी पूजा चाहिए जस देवता सुनी रिद्धि सिद्धि अनिमादिक आई आई सु हो सो करही गोसाई राम विरह व्याकुल भरतु सानुज सहित समाज पहुनाही करी हरऊ श्रम कहा मुनि राज रिद्धि सिद्धि सिर धरी मुनि बरबानी बड़ भागनी आपहु अनुमानी कहीं परस्पर सिद्धि समुदायी अतुलित अतिथि राम लघुबाई रिद्धि सिद्धि ने मुनि राज की आज्ञा को सिर चढ़ाकर अपने को बड़े भागिनी समझा सब सिद्धियां आपस में कहने लगी श्री रामचंद्र जी के छोटे भाई भरत ऐसे अतिथि हैं जिसकी तुलना में कोई नहीं आ सकता ऐसा मुनि के चरणों में वंदना करके आज वही करना चाहिए जिससे सारा राज समाज सुखी हो ऐसा कहकर उन्होंने बहुत से सुंदर घर बनाए जिन्हें देखकर विमान भी विलखते हैं ये लजा जाते हैं मुनि पद बंदी करिए सोई आजू हुई सुखी सब राज समाजू अस कहीं रुचे रुचिर ग्रह नाना जही बिलो की बिल खाई भी माना।
भोग विभूति भूरी भरी राखे देखत जिने अमर अभिलाषे दासी दासी साधु सब लीने जो भुवत रही मन ही मनु दीने प्रथम समाधि सजी सीधी पल माही जे सुख सुरपुर सपने मनाही प्रथम बास दिए सब के ही सुंदर सुखद यथारू चीजे ही बहुरी परिजन भरत कहूँ ऋषि अस आय सु दीने विधि विस्मय दायक विभव मुनिवर तप बल कीने मुनि प्रभाव जब भरत भी लोका सब लघु लगे लोकपति लोका सुख समाज नहीं जाई बखानी देखत देव की दिशा रही जानी आसन सैन सुबसन बिताना बन बाटिका भेग मृगनाना सुर भी फूल फल अमिय समाना विमल जला से विविध विधाना असन पान सुचि अमिय अमी से देखी लोग सकुचात जमी से सुर सुर भी सुर तरु सब ही के लकी अभिलेश सुरेश सची के ऋतु वसंत बह त्रिविध बयारी सब कह सुलभ पदार्थ चारी सरंदक चंदन बनी तातिक भोगा देखी हरस विस्मय बस लोगा संपति चकई भरतु चक मुनि आयस खेलवार ते निसी आश्रम पिंजरा राखे भाव अनुसार मास प्रायण 19वां विश्राम जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम।